A very beautiful good morning to class 11th biology students. So now we are going to start our third chapter, kingdom plantae. We have already discussed about the types of classification, artificial type of classification, natural, phylogenetic. So before starting this chapter, I am going to tell you the classification of kingdom plantae according to the Bentham and Hooker, given by the Bentham and Hooker, which is a natural type of classification system which considers the type of nutrition, cell type, it means cytology, and different internal and external characters are included to classify the plants into different categories. So now we are starting the kingdom class plantae classification given by Bentham and Hooker. Which is a natural type of classification system, जो एक तरीके से natural type है classification system का. So firstly we will divide the kingdom plantae into two parts. सबसे पहले हम किंगडम प्लांटी को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं. फर्स्ट इज द थैलोफाइटा एंड अनदर इज द एम्ब्रियोफाइटा. नाउ अंडरस्टैंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ थैलोफाइटा एंड एम्ब्रियोफाइटा. क्या मतलब है एम्ब्रियो और थैलोफाइटा का. थैलो मीन्स थैलस and phyta means plants. It means these plants have thallus like of body organization. Now the question is that what is thallus? The undifferentiated body, or we can say the plant body which does not have the root, stem and leaf, this is known as thallus. And those plants which have thallus like structure, which have thallus like organization, these are known as thallophyta. Stem, root, leaf नहीं होती हैं, body undifferentiated होती है, that's why these are known as thallophyta. Now in this category algae are included. इस category में algae को include किया जाता है. And again algae are divided according to their pigment. उनकी body में जो pigments present होते हैं, जो उन्हें एक स्पेसिफिक कलर इम्पार्ट कराते हैं, जो उनको फोटोसिंथेसिस में हेल्प करते हैं, उसके अकॉर्डिंग एल्गी को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है. फर्स्ट इज द क्लोरोफाइसी विच आर नोन एज द ग्रीन एल्गी. सेकंड आर द फियोफाइसी which are known as brown algae, and the last category is rhodophyceae which are known as red algae. They are given these different names because of the presence of different pigment in their thallus. We will discuss which type of pigments are present in their body which give them a specific color in the further sessions. जब हम algae को detail में study करेंगे तब हम सारी इसकी classes के बारे में discuss करेंगे, सारी nutrition जो भी processes हैं पूरा discuss करेंगे. Now this is the first part in which the thallophyta which have undifferentiated body, they include the algae which are divided into three classes according to the pigment present in their body. Now we are going to the next part of the plantae kingdom, that is embryophyta. Now embryophyta is divided into two parts. अब जो embryophyta है उसको हम दो part में divide करते हैं. First is the cryptogamy and another is the phanerogamy. Now understand the meaning. What is the meaning of crypto and phanerogamy? Crypto means hidden and gamy means gametes.
जिनके गैमेट्स या हम कह सकते हैं जिनके सेक्स ऑर्गन्स हिडन होते हैं, दे कैन नॉट बी सीन एक्सटर्नली, जिनको हम आसानी से एक्सटर्नली नहीं ऑब्जर्व कर सकते हैं, दीज आर कॉल्ड क्रिप्टोगैमी एंड फेनेरोगैमी, जिनके सीन होते हैं सेक्स ऑर्गन, जिनके गैमेट्स सीन होते हैं, और ये भी कह सकते हैं जो फ्लावरिंग होते हैं जिनमें फ्लावर लाइक स्ट्रक्चर बनती है, उन प्लांट्स को हम कहते हैं फेनेरोगैमी। ओके, नाउ द क्रिप्टोगैमी अगेन डिवाइडेड इनटू टू पार्ट, क्रिप्टोगैमी को फिर से दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। क्रिप्टोगैमी अगेन डिवाइडेड इनटू टू पार्ट, फर्स्ट आर द एट्रैकियोफाइटा एंड सेकेंड इज द ट्रैकियोफाइटा। पहला पार्ट है हमारा एट्रैकियोफाइटा और सेकेंड पार्ट है हमारा ट्रैकियोफाइटा। नाउ व्हाट इज द मीनिंग, दीज नेम्स आर गिवेन अकॉर्डिंग टू द प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ वस्कुलर बंडल्स। वस्कुलर बंडल मीन्स जाइलम एंड फ्लोएम। इफ द वस्कुलर बंडल्स आर एब्सेंट देन द नेम इज गिवेन ए ट्रैकियोफाइटा। ए मीन्स एब्सेंट, ट्रैकियो मीन्स दिस वर्ड इज टेकन फ्रॉम द ट्रैकिड्स, इट मीन्स जाइलम का जो पार्ट है वो प्रेजेंट नहीं है। इट मीन्स द मोरल ऑफ द स्टोरी, दे डू नॉट हैव द वस्कुलर बंडल्स, जाइलम एंड फ्लोएम दे आर विदाउट वस्कुलर बंडल्स, एंड दिस कैटेगरी इंक्लूड्स वस्कुलर बंडल, इट मीन्स दे हैव जाइलम एंड फ्लोएम एज देयर कंडक्टिंग टिश्यू टू ट्रांसपोर्ट द फूड एंड वाटर मिनरल्स टू देयर डिफरेंट बॉडी पार्ट्स। सो अकॉर्डिंग टू द प्रेजेंस और एबसेंस ऑफ वस्कुलर बंडल्स, जाइलम एंड फ्लोएम, दे आर डिवाइडेड इंटू टू पार्ट्स, एट्रैकियोफाइटा एंड ट्रैकियोफाइटा। नाउ द एट्रैकियोफाइटा कैटेगरी इंक्लूड्स ब्रायोफाइट्स। ए ट्रैकियोफाइटा कैटेगरी में आते हैं आपके ब्रायोफाइट्स, एंड ब्रायोफाइट्स आर नोन एज द एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम। इनको एम्फीबियंस बोला जाता है प्लांट किंगडम का, बिकॉज दे कैन सर्वाइव ऑन लैंड एज वेल एज इन वाटर। ये लैंड और वाटर दोनों में सर्वाइव कर सकते हैं, और हमें मालूम है एम्फीबियन, जिसके एग्जाम्पल है फ्रॉग राना टिग्रीना, इट कैन सर्वाइव इन द वाटर एज वेल एज इन ऑन लैंड। दैट्स वाई द एम्फीबियन वर्ड इज गिवन टू दिस कैटेगरी, बिकॉज दीज प्लांट्स आर ऑल्सो एबल टू सर्वाइव इन वाटर एज वेल एज ऑन लैंड। ओके, नाउ दिस कैटेगरी अगेन डिवाइड इन टू टू पार्ट्स, ये फिर से डिवाइड होती है पूरे दो पार्ट्स में, लिवरवॉर्ट्स एंड मॉसेस। एक चीज मैं बताना चाहूंगी, अगर हम इनको एवोल्यूशन के बेस पर देखें तो सबसे पहले एल्गी बनी, उसके बाद बने आपके ब्रायोफाइट्स। तो कहीं ना कहीं जब ट्रांजिशन मतलब एक स्टेट एक प्लांट दूसरे तरह के प्लांट पे चेंज होता है, एवोल्यूशन होकर बनता है, तो उसकी जो प्रिमिटिव स्टेजेस हैं वो कहीं ना कहीं पहले प्लांट के से सिमिलैरिटी को शो करती हैं। तो ब्रायोफाइटा की जो पहली कैटेगरी है लिवरवॉर्ट, जिसको नाम दिया गया है लिवरवॉर्ट, बिकॉज दिस सीम्स लाइक अ लिवर, उनकी जो स्ट्रक्चर है वो लिवर जैसी लगती है, एंड दे हैव लीफ लाइक रूट लाइक स्टेम लाइक स्ट्रक्चर लाइक बट नॉट एक्चुअली प्रेजेंट, इट मीन्स सम हाउ दे सीम्स लाइक एल्गी, उनका जो ऑर्गेनाइजेशन है वो एल्गी जैसा है, थैलस लाइक है, पूरी तरह थैलस नहीं है, थैलस लाइक है, इसीलिए इनको जो नाम दिया गया वो दिया गया लिवरवॉर्ट्स, क्योंकि इनकी स्ट्रक्चर थैलस या फिर हम ये कहें लिवर लाइक होती है। अब ये थोड़े से और डिफ्रेंशिएट हुए और हमें दिखने लगा कि कहीं ना कहीं इनमें रूट और स्टेम और लीफ जो हैं उनके जैसी स्ट्रक्चर थोड़ा बड़ी होनी शुरू हो गई, इस तरह के प्लांट हमें मिलने लगे जिससे कि हम देख सकें कि एक्चुअली दे हैव लीफ लाइक रूट लाइक स्टेम लाइक स्ट्रक्चर इन देम, एंड द डिफ्रेंशिएटेड फॉर्म ऑफ ब्रायोफाइट्स इज नोन एज मॉस। थोड़ा सा और हाईली डिफ्रेंशिएट हो गए ये लिवरवॉर्ट्स और वो क्या बनाई, एक नई कैटेगरी बनी मॉसेस। नाउ द ट्रैकियोफाइटा, यहाँ ये इनको एक नया नाम देते हैं हम, यहाँ पर भी मैं कैटेगरी बताती हूँ, टेरिडोफाइट्स। ठीक है, टेरिडोफाइट्स के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट बात है, दीज वर द फर्स्ट लैंड प्लांट्स विच हैव वस्कुलर बंडल्स इन देयर बॉडी। ये पहले ऐसे लैंड प्लांट्स थे जिनमें वस्कुलर बंडल्स प्रेजेंट थे, एंड बिकॉज ऑफ देयर नेम टेरिडो मीन्स फैदरी, इट मीन्स दे हैव द अपीरियंस लाइक फेदर, इनका जो अपीरियंस होता है वो फेदर जैसा होता है, दैट्स वाई दीज आर नोन एज टेरिडोफाइट्स। एंड टेरिडोफाइट्स आर अगेन डिवाइडेड इन टू टू पार्ट्स, टेरिडोफाइट्स को फिर से दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, सॉरी हॉस्टेल्स एंड फर्न।
हॉस्टेज इट मीन्स द स्ट्रक्चर सीम्स लाइक द टेल ऑफ हॉर्स, इस तरह की लगती है. एंड फंस दे लुक लाइक द फैन, जो फैन होते हैं एक तरीके से पंखे से, जो उनका जिनका अपीरियंस ऐसी पंखुड़ियाँ जिनका अपीरियंस पंखे जैसा होता है, विच कैन बी यूज लाइक टू डू द टू गिव द एयर, दैट्स वाई दीज आर नोन एज फंस, इनको हम फन कहते हैं. ठीक, अब हम आते हैं नेक्स्ट कैटेगरी में, फेनेरोगैम्स. इट मीन्स दे हैव सीन सेक्स ऑर्गन्स. नाउ दीज आर डिवाइडेड इनटू टू कैटेगरीज. अब यहाँ पर हम इनको दो कैटेगरी में डिवाइड कर रहे हैं. फर्स्ट इज द जिम्नोस्पर्म्स, ओके, एंड अनदर इज द एंजियोस्पर्म्स. जिम्नो मीन्स नेकेड, स्पर्म मीन्स सीड्स. इट मीन्स दोज प्लांट्स विच हैव नेकेड सीड्स, मतलब जिनके सीड के ऊपर फ्रूट नहीं होता, सीड नेकेड होते हैं. नॉर्मली हमें मालूम है ओव्यूल से सीड बनता है, और ओव्यूल कहाँ प्रेजेंट होता है, ओवरी के अंदर. बट दे डू नॉट हैव ओवरी, दे हैव ओव्यूल, सो देयर ओव्यूल चेंजेस इनटू सीड, सो दे हैव नॉट एनी कवरिंग ओवर देयर सीड, दैट्स व्हाई दीज आर नोन एज जिम्नोस्पर्म. एनजियो मीन्स कवर्ड, स्पर्म मीन्स सीड्स. इट मीन्स विच दे हैव कवर्ड सीड, दे हैव फ्रूट ओवर देयर सीड, इनके सीड के ऊपर फ्रूट प्रेजेंट होता है. नाउ दीज एंजियोस्पर्म्स अकॉर्डिंग टू द प्रेजेंस ऑफ कोटाइलिडोन, नंबर ऑफ द कोटाइलिडोन्स, दीज आर डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, डाइकॉट्स एंड मोनोकॉट्स. इनको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है. डाइकॉट इफ दे हैव टू कोटाइलिडोन्स, देन दीज आर कॉल्ड डाइकॉट्स. इफ दे हैव वन कोटाइलिडोन, दीज आर कॉल्ड मोनोकॉट्स. यहाँ पर थोड़ा स्पेस नहीं है तो मैं ऊपर इसकी क्लासेज और बता देती हूँ जिम्नोस्पर्म की. नाउ द जिम्नोस्पर्म्स, जो नेकेड सीडेड प्लांट्स हैं, दे आर अगेन डिवाइडेड इंटू फोर कैटेगरीज, फोर क्लासेज. फिर से डिवाइडेड हैं ये फोर क्लासेज में. फर्स्ट इज द साइकेडल्स, सेकेंड इज द नीटेल्स, थर्ड वन इज कॉनीफरेल्स, एंड द लास्ट वन इज जिंगोइल्स. ये चार कैटेगरी हैं, थोड़े डिफरेंट हैं, सॉरी थोड़ा डिफिकल्ट है नेम्स को याद करना, लेकिन जब हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे जिम्नोस्पर्म को इस चैप्टर में, तो बहुत आसानी से याद हो जाएंगे. एक्चुअली सम ऑफ दीज नेम्स आर गिवन अकॉर्डिंग टू द मेंबर विच आर प्रेजेंट इन दिस ऑर्डर. इनके इस क्लास में जो मेंबर्स प्रेजेंट हैं उनके बेस पर नाम दिए गए हैं. मैं बता देती हूँ, साइकेडेल्स का मेंबर है साइकस, नीटेल्स में आता है नीटम, कॉनीफरेल्स एक स्पेसिफिक नाम है क्योंकि इन प्लांट्स की स्ट्रक्चर कैसी होती है, कॉनीफर की जैसी, आप कह सकते हो क्रिसमस ट्री जैसी होती है. एंड दिस इज द स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ द जिम्नोस्पर्म जिंगोइल्स, बिकॉज इट कंटेन्स द लिविंग फॉसिल्स. इसमें लिविंग फॉसिल्स आते हैं, इट मीन्स ऐसे मेंबर आते हैं जो कुछ ही बचे हुए एनवायरमेंट में, दे कैन नॉट रिप्रोड्यूस, वो रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं. और इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट मेंबर है जिंगो बाइलोबा, वो जो अकेला मेंबर है ऐसा बचा हुआ जिम्नोस्पर्म का जो एक लिविंग फॉसिल है. सो दिस इज द कंप्लीट प्लांटी किंगडम क्लासिफिकेशन गिवन बाय बेंथम एंड हुकर. सो दिस इज इनफ फॉर टुडे. नेक्स्ट टाइम आई एम गोइंग टू डिस्कस द एल्गी. एक्चुअली इन दिस चैप्टर वी आर गोइंग टू स्टडी वन बाई वन ऑल द कैटेगरीज ऑफ द प्लांट. फर्स्टली द एल्गी, देन ब्रायोफाइटा, देन टेरिडोफाइटा, देन जिम्नोस्पर्म, देन एंजियोस्पर्म. वन बाई वन हम सारा कुछ पढ़ेंगे. सो नेक्स्ट टाइम आई एम गोइंग टू स्टार्ट द एल्गी. टिल देन गुड बाय, हैव अ ब्यूटीफुल डे.